रंग हम सब की जिंदगी का बहुत अहम हिस्सा हैं, मगर हम में से ज्यादातर लोग जिंदगी में रंगों की हकीकी अहमियत से वाकिफ नहीं। यूं तो रंग खूबसूरती की अलामत समझे जाते हैं, मगर साइकोलॉजी के मुताबिक रंग इंसानी फितरत पर बहुत गहरे असरात डालते हैं। जिंदगी और रवैयों में रंगों की इतनी अहमियत होने के बावजूद हम में से ज्यादातर लोग प्राइमरी कलर से भी वाकिफ नहीं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह रंग इंसान की फितरत पर असरअंदाज होते हैं। रवैयों और मूड पर रंगों के असरात जानने से पहले जरूरी है कि हम सब ये जान लें कि कौन से रंग प्राइमरी और कौन से सेकेंडरी हैं। अगर प्राइमरी कलर्स की बात की जाए तो सिर्फ रेड, ग्रीन और ब्लू इस कैटेगरी में शामिल हैं और बाकी तमाम रंग सेकेंडरी हैं। अब हम देखेंगे कि किस तरह साइकोलॉजी के मुताबिक रंग इंसानी रवैयों की अक्कासी करते हैं। रेड कलर। जब भी रंगों की बात की जाए तो सबसे पहले रेड यानी लाल रंग जहन में आता है। इनमें से बहुत से लोग ऐसे हैं जो रेड कलर को बहुत पसंद करते हैं और इसे बाकायदा इस्तेमाल भी करते हैं। रेड एक वार्म कलर है और साइकोलॉजी के मुताबिक जो लोग इस रंग को पसंद करते हैं वो फितरत में पुरजोश और गुस्से के तेज होते हैं। मगर दूसरी तरफ रेड कलर को मोहब्बत का रंग भी कहा जाता है। अगर लाल रंग की कुछ खुसूसियात बयान की जाएं तो इनमें मोहब्बत, गुस्सा, एग्रेशन शामिल हैं। रेड कलर को वार्निंग के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, चूंकि ये कलर हिम्मत और जज्बे का रंग है, इसलिए अक्सर स्पोर्ट्स कार रेड कलर में बनाई जाती हैं। जो लोग ये रंग ज्यादा पसंद करते हैं और इस्तेमाल करते हैं या जिन लोगों के पास इस रंग की गाड़ी होती है वो ज्यादा जारहियत पसंद होते हैं। इस रंग को पसंद करने वालों की एक खुसूसियत ये भी है कि वो कोई भी बात दूसरों से छुपा कर नहीं रख सकते, बल्कि जो उनके दिल में हो वो बोल देते हैं। ब्लू कलर। साइकोलॉजी के मुताबिक ब्लू कलर वफादारी का रंग है। अगर आप किसी जगह नौकरी का इंटरव्यू देने जाएं तो अक्सर लोग ब्लू यानी नीला रंग पहनना पसंद करते हैं कि वो ब्लू कलर पहन कर जाएं, क्योंकि ब्लू कलर को वफादारी और एतमाद के साथ मिलाया जाता है। इस कलर को पसंद करने वाले ज्यादातर लोग अपनी फितरत में वफादार और कूल होते हैं। अगर ब्लू कलर की कुछ खुसूसियात की बात की जाए तो इसमें ट्रस्ट, वफादारी, एफिशिएंसी, कूलनेस और कुछ हद तक सैडनेस भी शामिल हैं। साइकोलॉजी के मुताबिक जो लोग ये कलर बहुत पसंद करते हैं या इस कलर को बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं वो बहुत कूल माइंडेड होते हैं। उनको बहुत ही कम गुस्सा आता है। ये भी देखा गया है कि सड़कों पर नीले रंग की गाड़ियों का एक्सीडेंट बाकी तमाम रंग की गाड़ियों की निस्बत कम होता है। इस रंग को पसंद करने वाले लोगों की फितरत में एक ठहराव पाया जाता है। नीले रंग की एक खुसूसियत ये भी है कि इसे रियलिटी के साथ भी मिलाया जाता है, इसलिए इस रंग के एक शेड का नाम रॉयल ब्लू भी है। ग्रीन कलर। ग्रीन कलर यानी हरा रंग ताजगी की अलामत समझा जाता है। ये कुदरत का रंग है, इसलिए इस रंग को पसंद करने वाले ज्यादातर लोग कुदरत के ज्यादा करीब होते हैं। अगर इस रंग की चंद खुसूसियात की बात की जाए तो इसमें एम्बिशन और पॉजिटिविटी सरे फहरिस्त हैं। साइकोलॉजी के मुताबिक जो लोग ग्रीन कलर को बहुत पसंद करते हैं उनमें दूसरों पर एहसान का जज्बा ज्यादा पाया जाता है। जो लोग ग्रीन कलर ज्यादा इस्तेमाल करते हैं उनकी फितरत में देना ज्यादा होता है। वो लोगों को प्यार देते हैं। ये रंग क्योंकि नेचर का रंग है, इसलिए इस रंग को पसंद करने वालों को नेचर के साथ मिलाया भी जाता है। जैसे कि जमीन में उगने वाले सरसब्ज दरख्त फल और साया तो देते हैं, मगर इसके बदले कोई मुआवजा नहीं लेते, इसलिए इस रंग को पसंद करने वाले देना ज्यादा पसंद करते हैं। ग्रीन कलर को पसंद करने वाले अफराद की खुसूसियत ये भी है कि वो बहुत पॉजिटिव होते हैं। वो मसाइल पर परेशान नहीं होते, बल्कि उनका हल तलाश करते हैं। ऐसे लोगों की फितरत और शख्सियत में इस रंग जैसी ही ताजगी पाई जाती है।